कफ की, जिसमें कि बलगम आता है। तो ये सारे जितने भी एक्सपेक्टोरेंट सिरप इसमें दिया जाता है जो कि आपके बलगम को पतला करके उनको बाहर निकालने में मदद करते हैं। तो सिरप का नाम लेते हैं। तो सबसे पहला इसमें सिरप आता है एम्ब्रोक्सिल। एम्ब्रोक्सिल नाम का एक सिरप आता है जिसका सेवन आप 10 ml सुबह और 10 ml शाम आप कर सकते हैं। वहीं अगर दूसरा मैं नाम लेती हूँ, काइंड एलएस नाम से एक सिरप आता है। ये सिरप आपको 99 रुपए में सबसे सस्ता दाम पे आपको मेडिकल स्टोर पे आप ले सकते हैं। वहीं तीसरा अगर मैं बात करती हूँ तो एस्कॉरिल एलएस के नाम से भी एक सिरप आता है।